लोग के पास ड्यूक 390 है और उसके हेड में से जो नॉइज़ है वो नहीं जा रही है, तो आपको करना क्या है, ये फीलर गेज लेना है और इसका सिम सेट करना है। ये देख सकते हैं इसमें जो सिम होता है उसमें जो आराम से इसमें सिम सेट करना है। इधर जो रहेगा वो 12 रहेगा, ये देख सकते हैं एकदम आराम से ऐसा, ये देख रहे हैं एकदम ये फ्री होना चाहिए, ठीक है। और ज़्यादा फ्री भी होगा तो आवाज़ आएगा और टाइट भी है, देख सकते हैं दोनों जो है सो ये अपना जो है सो ये देख सकते हैं ये। और इनटेक जो रहेगा वो आपका 8 रहेगा, इनटेक का जो 8 रहेगा, ठीक है। ये देख रहे हैं एकदम फ्री है, एकदम फ्री होना चाहिए और ये दोनों तरफ जो है सो फ्री होना चाहिए। ये देखिए ये भी एकदम फ्री है। बाकी मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मुझे फॉलो जरूर कर लीजिएगा। इसका अभी साउंड बाइक स्टार्टर का साउंड सुनाते हैं।